हेलो नमस्कार एंड वेरी गुड आफ्टरनून टू ऑल द व्यूअर्स वॉचिंग एन सी आर टीज लाइव इंटरैक्टिव सेशन. आई एम सिमरन सिंह एंड यू हैव ऑल कनेक्टेड विद अस थ्रू ई विद्या चैनल नंबर 9. बिसाइड्स दिस यू ऑल नो दैट देर आर सो मेनी डिफरेंट मीडियम्स टू विच यू कैन कनेक्ट विद अस. यू कैन इवन पार्टिसिपेट इन आर लाइव कॉन्वर्सेशंस एंड व्यूअर्स फॉर दिस हाफ एन आवर वी हैव अ सेशन ऑफ मैथमेटिक्स स्पेशली फॉर ऑल क्लास 9 स्टूडेंट्स. वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट ट्राइंगल्स पार्ट 3. This means that previously we have conducted two programs, two sessions regarding triangles, and in case for any reason if you haven't watched our videos, so you can always watch our videos on our YouTube channel, that's NCRT Official. Providing us more insights into the conversation we have with us, Mrs. Meena Prakash ma'am. Namaskar ma'am. Namaste, good afternoon to all my learners. We welcome you. Ma'am is a senior PGD mathematics from Campion School, Bhopal. And viewers, the different mediums through which you can connect with us. The first one is our contact number. In case of doubts, feel free to give us a call at 88-00440559. Besides this, you can always reach out to us through the specific mail ID, especially for class 9 students flashing on your screens. It is dth.class9@ciet.nic.in. So, ma'am, as we are discussing about triangles part 3, so let us quickly do a recap of part 1 and part 2 and then we will proceed with today's program. Over to you. Sure. Now, dear children, in the last two classes, that is in the first class, we discussed about the definition of congruence. When can we have the triangles congruent? We had a rule to have the triangles congruence and that was known as SA's congruence rule. And based on this, we proved a theorem that is ASA. SAS says that if two triangles are such that the two sides and an angle included between the two sides, that's equal to the other triangles, same situation, two sides and angle between the two are equal, then the two triangles are said to be congruent. Then we proved the ASA congruence. Here, ASA congruence says that if in one triangle, two angles and an angle between the two angles, the side between the two angles is equal to the two angles of another triangle with the side equal to that of the triangle, the two triangles are said to be congruent. Now, these two things we discussed in the previous two classes. Now, today we will be discussing certain properties which is related to this congruence and the congruence theorem as well as the rule. To start with, the first one, it says that the angles opposite to equal sides of any triangle are equal. Now, what we have to prove is, if you have a triangle and the triangles are such that it is mentioned in the given figure, that's mentioned that the two angles of a triangle are equal, that is angles opposite to each other. Let's consider the angles, that is here we have B and C. So, we have angle B and C, we have equal, this is angle B and that's angle, this is angle B which is equal to angle C. These two angles are equal. Now, what we need to have is, if that is the situation, the two sides are, the angles opposite to equal sides, that is, it is given that AB and AC are equal, then we will be getting angle B equal to angle C. This is what you have to get. So, this is given, this is to be proved. Now, how do we take up this? Now, we have to get it as a result. Now, result, we are using congruence. Congruence, we need a triangle. This ABC is a whole as a triangle. So, what we do is, we'll consider a triangle. We'll consider triangles in it. How do we consider? By drawing this line AD. Now, what is that? That's a construction. What is that construction? AD ko jo hai, angle bisector of A banaya humne. We make a angle bisector of A. Isse kya hoga? Hamare paas two triangles milenge. What are the two triangles? ABD and ADC. So, इस तरह के दो ट्राइंगल ACD and ADB. There are two triangles. अब हमारे पास जो result है B and C, they actually ये दोनों दो triangles के parts है. तो ये कब result हमारे पास prove होगा? When the two triangles are congruent. अगर हमने इन दोनों triangle का congruence prove कर लिया, तो हमारे पास ये result आ जाएगा. तो इस तरह के हमने last classes में questions किए थे. So let us try to prove this triangles congruent. देखते हमारे पास कौन कौन सा इंफॉर्मेशन है. हमारे पास एक SAS है एंड दूसरा ASA है. इनमें से कौन सा यूज होगा, कैसे करेंगे वो देखते हैं अपन. नाउ इसमें क्या इंफॉर्मेशन है,
कि ए, हमने कंस्ट्रक्शन किया है एडी विच इज एंगल बाइसेक्टर, एंगल ए का बाइसेक्टर है, एंगल ए का बाइसेक्टर का मतलब दे विल बी इक्वल, दैट इज ये दोनों एंगल विल बी, दिस टू एंगल्स विल बी इक्वल. तो एक इंफॉर्मेशन आ गया अपने पास. दूसरा इंफॉर्मेशन कि ए बी जो है ऑलरेडी गिवन इक्वल, ए बी इज ऑलरेडी गिवन इक्वल, ये दोनों दिया हुआ है हमारे पास. नाउ इसके अलावा और क्या इंफॉर्मेशन हो सकती है, दैट इज हमारे पास दो एलिमेंट्स का इंफॉर्मेशन है, एक एंगल के इंफॉर्मेशन है, एक एंगल के बारे में है वो इसमें भी है, और एक साइड के बारे में भी है इसमें भी है. अब हमारे पास एक थर्ड एलिमेंट ढूंढना है. तो कौन सा वो थर्ड एलिमेंट है, वो थर्ड साइड, एक साइड है और एक एंगल है, वो देखना है. साइड मीन्स ये दोनों एलिमेंट्स को कनेक्ट करता हुआ साइड, जैसे ये एक साइड है ये एक एंगल है, तो अब इसको कनेक्ट करता हुआ एक साइड दैट इज ए डी ले ले, दैट विल बी ए डी. दिस इज साइड, ये एक एंगल है, दोनों साइड के बीच का ये एंगल है. तो कैन वी यूज दिस रिजल्ट और शुड वी यूज ये वाला रिजल्ट ए से, दैट मीन्स हमारे पास एक एंगल होना चाहिए विच इज करेस्पॉन्ड, दैट इज ये साइड, ये जो साइड है ये दोनों एंगल्स के बीच का होगा. ठीक है ना, ये दोनों एंगल्स के बीच का साइड, ये दोनों एंगल्स के बीच का साइड, ये हमारे पास तो यही प्रूफ करना है, दैट मीन्स इसको रूल आउट करना है. तो हम इस साइड के बारे में सोचेंगे. आप जरा ध्यान से देखेंगे, ये जो ट्राइंगल है एडीबी और ये जो ट्राइंगल एडीसी है ना, एडी साइड दोनों ट्राइंगल के लिए कॉमन, जब दोनों ट्राइंगल्स के लिए कॉमन होता है तो ऑटोमेटिकली इक्वल हो गया. सो व्हाट इज दैट रिलेशन वी हैव, फर्स्ट इज द साइड ए बी इज इक्वल टू ए सी, एंगल बी ए डी ऑलरेडी इक्वल टू सी ए डी, इस कंस्ट्रक्शन से किया है, ए डी इज इक्वल टू ए डी कॉमन. तो हमारे पास जो रिजल्ट चाहिए था हमको मिल गया, दैट इज द टू ट्राइंगल्स आर कॉमन. अब ये दोनों ट्राइंगल्स अगर कॉन्ग्रुएंट है तो उसके सारे रिमेनिंग एलिमेंट्स इक्वल हो जाएंगे. रिमेनिंग एलिमेंट्स में किसकी बात कर रहे हैं, एक ही एंगल के बारे में कर रही हूं मैं, एक ही एंगल के बारे में कर रही हूं. नाउ दैट इज एक दिस एंगल एंड एक और साइड के बारे में कर रही हूं. नाउ दे विल बी इक्वल. नाउ व्हाट इज दैट इक्वल, दैट इज ये ट्राइंगल का ए बी डी ट्राइंगल का एंगल भी किससे इक्वल है वो देखना है. तो आपको वो चीज के लिए ये सीक्वेंस में लिखना जरूरी है. इट कैन नॉट बी रिटन इन एनी रैंडम वे. ये हमारे पास एक सीक्वेंस है. व्हाट इज दैट सीक्वेंस, ये सीक्वेंस को कैसे पढ़ेंगे हम, इसको अगर हम ध्यान से देखेंगे, इसको देखो, बी ए कोई इंफॉर्मेशन है कि हमारे पास बी ए दूसरे ट्राइंगल का सी ए इक्वल है. नाउ सेकेंड थर्ड एलिमेंट ए डी बना, ए डी दैट मीन्स ये जो सीक्वेंस में हमने जो फर्स्ट ट्राइंगल लिखा है वो ही सीक्वेंस में दूसरा ट्राइंगल भी लिखा है. इसके अनुसार हम ये एंगल्स को देखते हैं, अगर हमें पास ए बी देखना है तो विच ऑर्डर आर वी टेकिंग अप, बी इज इन द फर्स्ट पोजीशन, तो बी इज इन द फर्स्ट पोजीशन मींस फर्स्ट पोजीशन में जो एलिमेंट है वो एक दूसरे के करेस्पॉन्डिंग है इन टर्म्स ऑफ एंगल. एक ही वर्टेक्स है तो वो एंगल के बारे में बात करें, तो हमारा वो एंगल ए बी डी एंगल ए सी डी दे विल बी इक्वल. इसको बोलते हैं करेस्पॉन्डिंग पार्ट्स ऑफ कॉन्ग्रुएंट ट्राइंगल, दे विल बी इक्वल. इसके अलावा और भी क्या इक्वल होंगे, देखो मैंने जब कहा था ना यहाँ पे बीडी, बीडी साइड जो है, बी एंड डी साइड किससे बन रहा है, फर्स्ट एंड थर्ड एलिमेंट से. वैसे यहाँ पे फर्स्ट एंड थर्ड एलिमेंट से जो साइड बन रहा है वो है सीडी, तो दैट मीन्स बीडी और सीडी ये भी इक्वल हो गए. और थर्ड एलिमेंट दूसरा, और एलिमेंट कौन सा है, तीन एलिमेंट, वी हैव थ्री एलिमेंट्स टू बी प्रूव. थर्ड इज दिस एंगल, ये जो एंगल है ए डी बी और ये जो एंगल है जिसका नाम मैं वन एंड टू लिखूंगी वो भी इक्वल होंगे क्योंकि दे आर करेस्पॉन्डिंग पार्ट्स ऑफ द ट्राइंगल. नाउ इससे हमारे पास और रिजल्ट्स क्या क्या मिल रहे हैं, दैट इज बी डी इज इक्वल टू डी सी, एक रिजल्ट भी आ रहा है बी डी डी सी के बराबर है. वॉट इज दैट रिजल्ट, दैट इज ए डी जो बनाया था हमने, एक एंगल बाइसेक्टर बनाया था ट्राइंगल का, वो हमें दे रहा है बी डी इक्वल टू डी सी. बच्चों याद करके देखो, ये पर्टिकुलर कैरेक्टरिस्टिक्स है एक लाइन का फॉर ए ट्राइंगल, क्या है वो, दिस पॉइंट विल बी द मिड पॉइंट ऑफ बी सी. तो ये जो लाइन बी ए डी है इसको बोलते हैं मीडियन, दैट्स नोन एज मीडियन ऑफ अ ट्राइंगल. ठीक है, और ऑल्सो एक और चीज है, एज मैंने कहा था ना, जिस वन एंगल टू इक्वल, वन एंगल टू आर इक्वल, तो अगर हमने दोनों को देखा ध्यान से तो दे फॉर्म अ पेयर ऑफ लीनियर एंगल्स, तो देयरफॉर इन दोनों को एड करके 180 डिग्री आएगा एंड ये दोनों ऑलरेडी इक्वल है. इसका मतलब ये है इंडिविजुअली द मेजर ऑफ दीज एंगल्स आर 90 डिग्री, ये 90 डिग्री हो गया.
अब देखिए यही सेम लाइन जो एडी लाइन है एंगल बाइसेक्टर था वो मीडियन भी हुआ है और एंड एज वेल एज ऑल्टीट्यूड. अगर एक लाइन एडी इज अ वर्टेक्स ए इज अ वर्टेक्स वहां से एक लाइन हमने अगर परपेंडिकुलर ड्रॉ किया बीसी देन दैट इज नोन एज ऑल्टीट्यूड. तो हमारे पास एक रिजल्ट आ रहा है कि एक लाइन एडी व्हिच वाज एंगल बाइसेक्टर फॉर एन आइसोसेलेस ट्रायंगल दैट लाइन इज मीडियन एज वेल एज ऑल्टीट्यूड. ठीक है तो ये रिजल्ट्स मिलते हैं दैट इज दीज आर ऑल प्रॉपर्टीज ऑफ द आइसोसेलेस ट्रायंगल. नाउ इसके बेसिस में इफ वी हैव लेट्स टेक अप एनी अदर क्वेश्चन इफ एनी इन एनी ट्रायंगल एंगल बाइसेक्टर इज परपेंडिकुलर टू द साइड. कोई भी एक ट्रायंगल में अगर एंगल बाइसेक्टर एक साइड के परपेंडिकुलर है देन द ट्रायंगल इज आइसोसेलेस. दैट इज जो हमने ऊपर बोला है उसका ऑपोजिट रिलेशन दिखा रहा है. ठीक है तो दैट मींस हमारे पास क्या है AD जो साइड है दैट इज एंगल बाइसेक्टर. एंगल बाइसेक्टर मींस इट इज गिवन दैट दीज टू एंगल्स आर इक्वल. दे किया हुआ एंगल BAD एंगल CAD दे आर इक्वल एंड AD जो है परपेंडिकुलर टू BC है दैट इज एंगल BDA CDA दैट इज 90 डिग्री. तो हमें क्या प्रूव करना है इट इज आइसोसेलेस. आइसोसेलेस मतलब इन ऑपोजिट साइड्स ये जो एंगल्स हैं ऑपोजिट एंगल्स दे विल बी इक्वल. तो ये ऑलरेडी हमारे पास दो ट्राइंगल्स हैं. हमारे पास एक ट्राइंगल ABD है दूसरा ट्राइंगल CDA है. नाउ इसमें हमारे पास क्या क्या रिजल्ट्स है देखते हैं अपन. अगेन हमारे पास कोशिश करना है हमें SAS या ASA ढूंढने के लिए. इसमें से कौन सा यूज करेंगे. BAD इज इक्वल टू CAD ऑलरेडी दिया हुआ. BAD इक्वल टू CAD गिवन है. ये एंगल BDA इज इक्वल टू एंगल CDA ये भी 90 डिग्री में दिया हुआ है. अब देखो AD दोनों कॉमन साइड है दैट मीन्स दैट रिजल्ट इज ASA से हमने ASA congruence से वी हैव प्रूव्ड इट. तो प्रूव करने से क्या होगा कि ट्राइंगल्स congruent हो गए. congruent होने से क्या होता है उसके बाकी एलिमेंट्स रिपीटेडली मैं ये बोल रही हूँ उसके बाकी जो एलिमेंट्स हैं वो भी इक्वल होंगे. जो हमें चाहिए अब हम देखते हैं इसमें क्या चाहिए हमें एंगल बी के बारे में. तब देखो अगेन ऑर्डर लिखने के लिए कहा था मैंने एग्जैक्ट ऑर्डर में लिखना चाहिए. जैसे बी बी ए लिखा है एक पहला ट्राइंगल का आप एक ऑर्डर लिख के उसको लेते हुए उसको रेफरेंस में लेते हुए दूसरा ट्राइंगल का ऑर्डर बनाएंगे हम. जैसे आपने यहाँ पे लिखा है बी ए डी दैट मीन्स हमारा जो एंगल ए है दिस एंगल ए एंड एंगल जो दूसरे ट्राइंगल इसका भी ए इक्वल है. तो दोनों का पोजिशन देखिए थर्ड पोजिशन में है इसमें. देन यू हैव एंगल डी इक्वल टू एंगल डी. डी जो है बीच में है सेकंड पोजीशन में तो ऑटोमेटिकली तो थर्ड पोजीशन वाला वर्टेक्स जो है वो फर्स्ट पोजीशन में आएगा. दैट इज हाउ वी हैव टू राइट दिस ऑर्डर. ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रही हूँ बच्चों क्योंकि ये ही हमें आगे के रिजल्ट्स प्रूव करने में हेल्प करता है. तो इससे देखो हमारे पास एक एंगल बी इक्वल टू सी प्रूव करना है. तो देखो ऑटोमेटिकली जो बी है वो फर्स्ट पोजिशन में है सी जो एलिमेंट है फर्स्ट पोजिशन में एक ही पॉइंट यूज करें रखना दैट इज द वर्टेक्स. वर्टेक्स बना रहा है ये एंगल. So isn't it equal to this? Therefore, हमारा result हो गया proof खत्म. And also हमें और भी information मिलेगा. That is, opposite sides will also be equal. Again, BD will be equal to DC. Isosceles है, वो angle bisector है, altitude है, it will be median. So ये results हमें use कर सकते हैं, हम use कर सकते हैं कोई भी आगे question में proof करने के. तो इसको in short में मैंने ये लिखा है कि in any isosceles triangle ABC, अगर AD अगर एंगल बाइसेक्टर है देन इट इज द मीडियन एज वेल एज ऑल्टीट्यूड. सिमिलरली इन एनी ट्रायंगल इफ एन एंगल बाइसेक्टर इज परपेंडिकुलर देन इट इज एन आइसोसेलेस ट्रायंगल. ऐसा भी हो सकता है इफ एन एंगल बाइसेक्टर इज मीडियन देन आल्सो इट इज आइसोसेलेस ट्रायंगल. उल्टा भी दैट इज परपेंडिकुलर एंड मीडियन है इट विल बी एन आइसोसेलेस ट्रायंगल. तो एनी तीनों कॉम्बिनेशन ले सकते हैं. ठीक है नाउ यहां तक क्लियर हुआ. So now we'll start the next exercise question. जो पहला question है exercise 7.2 का वो ये है कि in an isosceles triangle. अब हमारे पास information क्या है isosceles triangle. Isosceles triangle में two angles are equal. तो कौन से angles equal है उसके अनुसार उन्होंने side दिया है. The bisectors of angle B and angle C they intersect at O. ये information that is B जो angle then you have to prove this result. ये result prove करना है. ठीक है. Now अब देखो यहाँ पे ये एंगल ए दिस इज ए बी. ए बी साइड जो है ए सी साइड के इक्वल है. नाउ ए बी साइड इक्वल है
एसी के, इसका मतलब एंगल बी विल बी इक्वल टू एंगल सी, ए बी के ऑपोजिट साइड एंगल सी, एसी के ऑपोजिट एंगल बी, ये भी इक्वल है. So isosceles triangle, if opposite sides are equal, then if two angle sides are equal, then their corresponding opposite angles will also be equal. ये हमने रिजल्ट किया भी. Now ये दोनों angles equal होने के कारण want to have this, ये half भी तो equal होगा उसका. Euclid's axiom, अगर half equal है तो वो उससे बनेगा triangle OBC. उससे हमने ये angle बनाया OBC और उससे ये angle बनाया OCB. So they are also equal. They are also equal. ये result आ गया अपने पास. Now अपने कुछ को prove करना है. What we have to prove is angle OAB जो है ये triangle, ये prove करना है. तो क्या results है अपने पास, देखो. In triangle AOB, ये AOB, AOC, AB is equal to AC given, given. OB is equal to OC अभी हमने prove किया है. And angle ABO is equal to angle ACO. वो पहले वाले रिजल्ट से फ्रॉम वन कैसे आएगा, ये एंगल, दीज टू एंगल्स आर इक्वल टू ईच अदर. तो यहाँ पे मैंने ये रिजल्ट लिखा है, वी कैन हैव दिस आल्सो इक्वल, ये भी तो इक्वल हो सकते हैं इसके. सो आई यूज दिस रिजल्ट, दैट इज ए बी ओ इक्वल टू बी. सो इज इंट इट ए ओ बी कॉन्ग्रुएंट टू ए ओ सी बाई एस ए एस. सो इससे अपने को क्या मिलेगा, ओ ए बी इज इक्वल टू ओ ए सी, ओ ए सी ये वाला एंगल, ओ ए सी ये दोनों एंगल. तो ओ ए बी इक्वल टू ए ओ ए सी का मतलब क्या हुआ, ए ओ इज द एंगल बाइसेक्टर ऑफ द एंगल ए. ठीक है, सो दिस इज व्हाट यू हैव एज द क्वेश्चन. नाउ उसमें नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रॉम दिस एक्सरसाइज, एक और ट्राइंगल है ए बी सी, जिस अगेन आइसोसेलेस ट्राइंगल है. ए बी इज इक्वल टू ए सी, ए बी जो है ए सी के बराबर है, साइड ए बी एंड ए सी आर इक्वल. अब आपको क्या प्रूव करना है, यू हैव टू प्रूव दैट एंगल बी सी डी इज 90 डिग्री. ये जो एंगल है बी सी डी, ये दिख रहा है आपको, दिस एंगल बी सी डी, ये जो एंगल है इसका मेजर 90 डिग्री होगा अगर हमारे पास एक इंफॉर्मेशन, दैट इज ये जो बी ए जो साइड है, बी ए से जो साइड गया है, दैट इज प्रोड्यूस्ड, आपने एक्सटेंड कर दिया इसको, इसको एक्सटेंड कर दिया such that BA is equal to AD. ये दिया हुआ है, AD is equal to AB. ठीक है, and ABC is already an equal isosceles triangle. That is AB side जो है AC side के equal है. और हमने एक triangle ऐसा बनाया है कि BA को extend करके D करके BCD जो triangle BCD बना. तो वो जो triangle BCD है उसका angle BCD जो है वो 90 degree. ये हमें prove करना है. Again, how do we take up? That is the sum of these two angles should be 90 degree. Let's see. AB is equal to AC result है, तो इससे angle 1 is equal to angle 2 आ गया. Now AB is equal to AD भी तो है, AB is equal to AD दिया हुआ है, but AB AC से equal है, so therefore AD and AC will also be equal. है ना बच्चों? जब AD and AC equal है, तो AD C एक दूसरा triangle है दिख रहा है हमें. इससे हमें ये result मिल रहा है, angle 3 and angle 4 are equal. तो ये दोनों result को use करेंगे हम. Now consider this triangle ACD. इसमें angle 1 plus angle 2 plus angle 3, that is तीनों angles. ये तीनों angles का sum क्या हुआ इस triangle का? 180 degree. अब इसमें what we are doing is we are replacing 1 as 1 को 2 से replace करेंगे. 1 को 2 से replace किया तो you have angle 2 plus angle 2 and angle 4 को replace किया 3 से. So isn't it twice? ये हमारे पास आ गया twice of angle 3 plus angle 2 is 180 degree. इससे हमें क्या मिलेगा, एंगल 3 प्लस एंगल 2 इज 180 डिग्री, दैट मींस द मेजर ऑफ दिस एंगल इज 90 डिग्री. ठीक है, सो दीज आर द थिंग्स दैट वी आर प्रूविंग यूजिंग द प्रॉपर्टीज एज वेल एज द थ्योरम एंड रूल. ठीक है, नाउ अनदर क्वेश्चन, एंड मैम एज वी आर डिस्कसिंग अबाउट द डिफरेंट क्वेश्चंस, वी वुड आल्सो लाइक टू नो व्हाट आर सम ऑफ द कॉमन मिस्टेक्स दैट स्टूडेंट्स जनरली कमिट व्हाइल अटेम्प्टिंग दीस काइंड ऑफ आंसर्स और क्वेश्चंस. Yes, actually क्या है ना बच्चों, देखो, when you are given like your question, this is a question based on geometry. Geometry means visualization. तो आपको ये करना है सबसे पहले कि जो statement दिया है उसको आप figure में convert कर, diagram में convert कर, and then whatever information is given उसको एक representation से उस triangle या उस figure में represent करिए. जैसे आपको ये दिया है कि altitudes BE and CF are equal.
So BE and CF are equal. So aap ek representation, as I'm saying, representation means this is one representation. That is a mark on the line BE, a mark on the line CF. So that means ये represent करता है कि ये दोनों equal है. आपको बिना बोले ही आपको देख के समझ में आना चाहिए ये equal है. ठीक है. दूसरी चीज ये कि ये जो order है, मैं बार बार insist कर रही हूँ, ये जो order है इसको आप एनी ऑर्डर में नहीं लिख सकते हैं. इसका ऑर्डर फिक्स्ड है. हमने अगर इसको सी ए एफ लिखा है, इसका मतलब द साइड सी ए एंड ए बी होके इक्वल होगा एंड ए एफ विल बी इक्वल टू बी ई. ए एफ जो लेंथ है वो देखो, ये लेंथ है ए एफ और बी ई लेंथ ये है. ये ए एफ एंड बी ई कहीं से भी इक्वल दिख रहा है क्या आपको? तो ये हो नहीं सकता. दैट मीन्स हमने गलत रिजल्ट लिखा है. ये गलत रिजल्ट हम आगे लेंगे क्योंकि हम कांग्रेस क्यों प्रूव कर रहे हैं? कांग्रेस प्रूव करने से हमें उसके आगे का रिजल्ट प्रूव कर रहे हैं, हम कुछ और प्रूव कर रहे हैं उससे. तो पहला पार्ट जो है कांग्रेस है, उससे इसका रिजल्ट यूज करके हम ये लेंगे. ठीक है. तो ये कैसे प्रूव करेंगे ये देखना है. तो आपको ये ऑर्डर को चेंज नहीं करना है. दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. ठीक है. तो नाउ अब इस क्वेश्चन में, अब इसमें भी आप देखिए पूछ रहे हैं आपके पास बहुत सारे ट्राइंगल दिख रहे हैं तो आपको क्लैरिटी नहीं होगा. ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रही हूँ मैं. इस फिगर में आपको देख के समझ में नहीं आएगा कि हम कैसे हैंडल करें. इसलिए एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि दोनों फिगर, अगर जो ट्रायंगल स्पेसिफिक ट्रायंगल दिया है उसको उसी शेप में आप उसको ट्रांसलेट करें. बनाइए आप जैसे जस्ट शेप में देखिए. देखिए इसी शेप में बनाया है ना. देखो दिस इज ए हियर, ई हियर एंड बी हियर. वही मैंने किया है. देखो ए ई बी, दैट्स हाउ इट हैज टू बी मेड. और दूसरा जो ट्राइंगल ए एफ सी, ए एफ सी ऐसे बना है, उसको दोनों को सेपरेट करिए आप. एंड लेकिन फिर से उसमें रिप्रेजेंटेशन डालिए जो उसमें है. रिप्रेजेंटेशन क्या है कि बी आर ऑल्टीट्यूड, तो ये परपेंडिकुलर है और ये साइड इक्वल है. रिप्रेजेंटेशन डाल दिया मैंने. अब हमें क्या करना है कि कांग्रेस प्रूव करना है. अब देखिए आपको क्लियर दिख रहा है दोनों फिगर में कुछ कुछ एलिमेंट्स. कौन कौन से एलिमेंट्स दिख रहे हैं आपको? एक ये साइड दिख रहा है बीई और तो एक साइड एफ सी भी दिख रहा है. एक एंगल 90 डिग्री दिख रहा है और एक एंगल इक्वल दिख रहा है. ये सब रिप्रेजेंटेशन है. ग्रीन ग्रीन इक्वल, ये 90 इक्वल है. तो कैन वी हैव, हम अपना जो थ्योरम है हमारे पास एसएस रूल या एएसए, क्या हम इसको यूज कर सकते हैं क्या इसमें? इसमें यूज करने के लिए आपको क्या चाहिए? एक साइड तो है, एक साइड है, इसमें भी एक साइड है, इससे दो एंगल है. यहाँ दो एंगल है पर ये दो एंगल के बीच का साइड है. यहाँ पे दो एंगल के अलग साइड है ये. तो आपको कौन सा एंगल चाहिए होगा? हमको चाहिए ये वाला एंगल. हमें ये वाला एंगल इक्वल चाहिए. तो वो हम कैसे लाएंगे? देखो आप ध्यान से देखो, अगर दो एंगल एक ट्राइंगल के इक्वल है तो ऑटोमेटिकली थर्ड एंगल विल बी इक्वल. नो क्योंकि सम ऑफ द एंगल्स एंड टू एंगल्स, ये दोनों ऐड करके 180 होता है. ये दोनों ऐड करके 180 होगा तो ऑब्वियसली द थर्ड एंगल विल ऑल्सो बी इक्वल. तो आप देखिए आपका जो जरूरत है वो आ गया कि नहीं. एक 90 डिग्री का एक एंगल है, एक एंगल अभी हमने प्रूव किया एंड द साइड ऑल्सो बिटवीन देम इज ऑल्सो इक्वल. ये जो चीज स्प्लिट इनटू रिगार्ड इनटू रिक्वायर्ड फिगर वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है. शेयरिंग सर्टेन इंपॉर्टेंट डिटेल्स बट ड्यू टू पॉजिटिव ऑफ टाइम वी माइट नॉट बी एबल टू कंटिन्यू द प्रोग्राम. थैंक यू सो मच. वी आर डन विद दिस क्वेश्चन, है ना? यस. तो देख लो वो क्या. आई एम ऑलरेडी प्रीटी श्योर दैट आवर व्यूअर्स विल बी एबल टू सॉल्व द अदर सॉल्यूशंस विद द हेल्प ऑफ एग्जांपल्स दैट हैव बीन शेयर्ड बाय यू. थैंक यू सो मच फॉर कनेक्टिंग विद अस. थैंक यू डियर. Thank you to all the viewers for connecting with us for this particular program of mathematics. And viewers, do not go anywhere because next up we have our 5 days online training program. And as you all know, it's Friday, so it's going to be the 5th day of our online training program. That is the concluding day where you'll get to know more about the post session activity. So stay connected and keep watching Evidya channels. Namaskar.